नमस्कार, papaumikitchen.com में आपका फिर से स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी जुकाम में काम आने वाला काढ़ा। इसको नीम तुलसी का काढ़ा भी बोलते हैं। नीम और तुलसी ये एक तरह की औषधि है। इसको नियमित सेवन करने से आपके संक्रमण की प्रॉब्लम, जो भी कोई भी तरह की बीमारी लगती है, वो अपने शरीर से दूर रहती है और छोटे मोटे बुखार वगैरह होने का भी संभावना कम हो जाती है। और सर्दी जुकाम में नीम और तुलसी के पत्ते बहुत फायदेमंद करते हैं। नियमित रूप से नीम के पत्ते खाने से मलेरिया होने की संभावना कम हो जाती है। इस काढ़े में मेन इंग्रेडिएंट है नीम के पत्ते और तुलसी के पत्ते, और उसके साथ में थोड़ा अजवाइन और थोड़ा अदरक, काला नमक और काली मिर्ची। इन सबको अपन मिक्सी में अच्छा महीन घोट के उसको पानी में घोल के थोड़ा सा गर्म करके पिलाते हैं। तो ये काढ़ा बहुत लाभदायक होता है छोटी मोटी बीमारियों में, सर्दी जुकाम में और बुखार में। इसका अगर आप दिन में 2 बार या 3 बार सेवन करें तो बुखार और सर्दी खांसी वगैरह खत्म हो जाती है। पहले जब एलोपैथी का इतना ज़्यादा साधन अवेलेबल नहीं था, उस समय आयुर्वेदिक काढ़ा बहुत ही प्रचलित था। सब छोटी मोटी बीमारियां ठीक करने में यही काम लिया जाता था। आजकल एलोपैथी दवाएं मिलती है, इसलिए आजकल ये काढ़ा इतना ज़्यादा प्रचलित नहीं हुआ, पर फिर भी इसके कोई भी दूसरे साइड इफेक्ट नहीं है। इसलिए इस काढ़े को छोटे मोटे सर्दी जुकाम और बुखार में पिलाने से सर्दी जुकाम और बुखार ठीक हो जाते हैं। आइए बनाना शुरू करते हैं नीम तुलसी का काढ़ा। नीम तुलसी का काढ़ा बनाने के लिए पहले जमाने में इसको सिलपट्टे पे पीसा जाता था। थोड़े तुलसी के पत्ते और थोड़े नीम के पत्ते लेके उसके साथ में अजवाइन और अदरक और काली मिर्ची को साथ रख के पीसा जाता था और थोड़ा काला नमक डाला जाता था। लेकिन आजकल हमारे घर में मिक्सियां आ गई है। मिक्सी के कारण अपन अभी थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी नहीं बना सकते। उसके लिए हम एक बार में 3 टाइम लेने वाला काढ़ा बना सकते हैं। उतनी क्वांटिटी का मैं आपको बताता हूँ। तो उतना काढ़ा आप मिक्सी में घोट दीजिए, फिर उसके 3 टुकड़े करके 2 या 3 बार उसको गर्म करके पिला दी। 3 बार बनाने के लिए हमने करीब 15 तुलसी के पत्ते लिए हैं, 15 ही हमने नीम के पत्ते लिए हैं, करीब 1.5 इंच अदरक का पीस लिया है, आधा चम्मच अजवाइन लिया है, करीब 10-12 पीस काली मिर्ची के लिए हैं और 1/4 चम्मच इसमें काला नमक डाला है। अब इन सबको मिक्सी में डाल के पीसते हैं। पंद्रह पत्ते तुलसी के इसमें डाल देते हैं। इन तुलसी के पत्तों को हमने साफ धो लिया था, अब इसमें डाल देते हैं। 15 पत्ते ही हम नीम के पत्ते इसमें डाल देते हैं। इनको भी हमने साफ धो लिया था और इसमें डाल देते हैं। 1/4 चम्मच नमक डाल देते हैं। ये काला नमक है, वो इसमें डाल दिया है। अभी काली मिर्ची और ये अजवाइन 2 ये भी इसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। अभी इसमें कोई बिना पानी डाले हुए इसको थोड़ा बारीक पीसते हैं। इस तरह से हमने इसको दरदरा पीस लिया है। अब इसमें थोड़ा बारीक पीसने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, करीब 1 चम्मच पानी डाल देते हैं। ये बारीक पीसने के लिए पानी थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ेगा, तो इसमें करीब 1/4 कप पानी डाल देते हैं। क्वार्टर कप पानी डालने के बाद में इसके बहुत बारीक हो गया है ये। अभी इसको अपन एक लीक टाइप जार में निकाल के रख देते हैं। 2 चम्मच काढ़ा लिया है और इसमें करीब 1/4 कप पानी मिला देते हैं और इसको थोड़ा सा हल्का गुनगुना गर्म कर देते हैं। गुनगुना करने के लिए इसको गैस के ऊपर रख देते हैं और गैस को बिल्कुल धीरे आंच में गर्म करते हैं। इसको बॉईल नहीं आने देना है, इसको हिलाते हुए गुनगुना गर्म करना है। इसमें थोड़ी उंगली डाल के देख सकते हैं, बिल्कुल हल्का सा गर्म हुआ है। गैस को बंद कर देते हैं और इसको छलनी से छान लेते हैं और मरीज को गुनगुना ही इसको पिला देते हैं, इमीडिएटली पिला देते हैं। काढ़ा बनके तैयार है। अगर कोई एडल्ट बीमार है तो उसको ये पूरा काढ़ा पिला दीजिए, और अगर कोई बच्चा बीमार है तो इसके 3-4 चम्मच ही उसको पिलाइए और उसको उड़ा के सुला दीजिए। तो रात भर में उसके शरीर में खूब पसीना आएगा और इसका बुखार उतर जाएगा। आप भी इसे अपने घर में ट्राई करें, और अगर अच्छा लगे तो YouTube पर पापा मम्मी किचन को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो नीचे दिए गए लाइक बटन को क्लिक करें और इसे आप फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें। मिलते हैं ऐसे ही दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।